أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم صدق الله مولانا العظيم سورة حمیم السجدہ کی یہ تین آیات آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہیں، 30 اور 31 اور 32 تین آیات۔ قرآن مجید کی یہ عظیم الشان آیات میں سے ہیں، اپنے معنی کے اعتبار سے، اپنی بشارتوں کے اعتبار سے، اور دنیا میں انسان کو ایک اطمینان اور پرسکون زندگی بسر کرنے کی رہنمائی کے اعتبار سے۔ آپ اس پر جتنا غور کریں گے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے دل میں اسی قدر اطمینان بڑھتا چلا جائے گا۔ رب ذوالجلال فرماتے ہیں، ان الذین قالوا ربنا اللہ، وہ لوگ کہ جنہوں نے یہ کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، اور پھر وہ اس بات پر ڈٹ گئے۔ یہ پہلا جملہ ہی وہ بڑی بنیاد فراہم کرتا ہے جسے ہمیں بار بار یاد کرتا رہنا چاہیے اور اسے سوچتے رہنا چاہیے۔ جن لوگوں نے یہ کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے، اور ہم اپنی مجالس میں بارہا اس بات کا تذکرہ کر چکے کہ جب رب کا لفظ سامنے آتا ہے تو حقیقت میں ایک ایسی مہربان ہستی کا تصور ذہن میں آنا چاہیے کہ جو قدرت بھی رکھتی ہے اور مہربانی کرتی بھی رہتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ ہماری تمام ضرورتوں کا ہم سے زیادہ بہتر انداز میں علم رکھتی ہے، وہ ہستی، وہ ذات، اور انہیں پورا کرنے کے لیے جو اہتمام اس اللہ نے، اس رب نے کر رکھا ہے، اس کے بارے میں سوچنا بھی انسان کے بس کی بات پوری نہیں ہے۔ کچھ باتوں کو وہ جان سکتا ہے، لیکن جتنا جانتا چلا جائے گا اللہ تعالیٰ پر ایمان اتنا ہی بڑھتا چلا جاتا ہے۔ رب کا ہم عام طور پر ترجمہ کرتے ہیں پرورش کرنے والا، پالنے والا، لیکن حقیقت میں صرف پالنے والا اور پرورش کرنے والا یہ رب کا جزوی معنی ہے، ایک تھوڑا سا معنی ہے۔ مکمل معنی جب بھی میں سوچنے کی کوشش کرتا ہوں تو عربی زبان کا ایک محاورہ وہ رہنمائی کرتا ہے۔ عربی زبان میں والد کے لیے رب کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے، یا پھر والدہ کے لیے بھی رب کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے۔ والد کو محاورے میں کہتے ہیں کہ ہوا رب البیت، کہ وہ گھر کا رب ہے، اور والدہ کے لیے کہا جاتا ہے کہ ہی ربت البیت، کہ وہ گھر کی رب ہے۔ اب ان دونوں تصورات کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے، اپنے ماں باپ، اور اب آپ اگر ماں باپ ہیں اور آپ کے بچے ہیں، آپ کی اولاد ہے، تو اس دنیا میں اس سے زیادہ بہتر اس ترجمے کی وضاحت کے لیے کوئی اور دوسرے نام ذہن میں نہیں آ سکتے۔ جس طرح ایک باپ اپنے بچوں کی پرورش کرتا ہے، جس طرح ایک ماں اپنے بچوں کا خیال رکھتی ہے، اس کائنات میں حقیقت میں بلا مبالغہ اس سے زیادہ قریب، اس سے زیادہ مہربان، اس سے زیادہ محبت کرنے والا، اس سے زیادہ قربانی دینے والا رشتہ
कहीं आपको नहीं मिलेगा। बाकी दास्तानें और कहानियां किसी हादसाती वाकये की तरफ रहनुमाई करेंगी, लेकिन जिंदगी भर का एक ऐसा ताल्लुक जो माँ बाप का अपने बच्चों के साथ होता है, उस पर आप जितना गौर करते चले जाएंगे, इंसान के दिल में उसी कदर उसकी वसत बढ़ती चली जाएगी। इस एतबार से जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने लिए रब का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, तो उसकी पहचान का बुनियादी दरीचा और बुनियादी जो रोज़न है वो माँ बाप के तारुफ़ के साथ आगे बढ़ना चाहिए। और इसी वजह से आका रहमत अलैहिस्सलाम ने कई मौक़ों पर इस मिसाल को मुख्तलिफ़ अंदाज में पेश किया। मारूफ बात है, लेकिन याद कर लेना चाहिए, तज़करे के तौर पर ईमान को बढ़ाने का ज़रिया है। आप अलैहिस्सलाम कहीं तशरीफ़ फरमा थे, कुछ और लोग भी थे, क्या देखते हैं कि एक माँ दीवानावार अपने बच्चे को तलाश कर रही है, उसका छोटा बच्चा कहीं गुम हो गया था, और उसकी दीवानगी का आलम के उसे होश नहीं है कि वो इस वक्त सही उसने दुपट्टा ओढ़ रखा है नहीं ओढ़ रखा, किससे बात कर रही है किससे बात नहीं कर रही, उसे महज अपने बच्चे की फ़िक्र है कि वो कहाँ है। इस दीवानगी के आलम में तलाश करते करते बिलाखिर उसे उसका बच्चा मिल जाता है, वो उसे उठाती है, प्यार करती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी इस मोहब्बत को देखा और पूछा अपने साथियों से कि अच्छा ये बताओ कि क्या ये माँ अपने इस बच्चे को आग में फेंक सकती है? तो लोगों ने कहा कि या रसूलल्लाह ये कैसे मुमकिन हो सकता है, ये तो थोड़ी देर के लिए ओझल हुआ था तो वो दीवानगी के आलम में चली गई थी, परेशान हो गई थी, तो ये अपने बच्चे को आग में कैसे फेंक सकती है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिस तरह इस औरत को अपने इस बच्चे से प्यार है, मोहब्बत है, हमारे रब को इससे कहीं ज़्यादा हमसे मोहब्बत है, और हमारा रब इससे कहीं ज़्यादा हमें चाहता है। गोया कि बुनियादी मैसेज और पैगाम ये दिया गया कि हमारा रब हमें जहन्नम में फेंकना पसंद नहीं करता, वो नहीं चाहता कि उसके बंदे जहन्नम में जाएं। इसी वजह से तो कदम कदम पर उसने रहनुमाई के वसीले इख्तियार किए और मुख्तलिफ तरीक़ों से इंसानों को समझाता है और बार बार ये बताता है कि देखो तुम्हारा रब अल्लाह है, तुम्हारी ज़रूरतें वो पूरी करता है, तुम्हारे मामलात को वो तुमसे ज़्यादा बेहतर जानता है। एक मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और बड़ा खूबसूरत जुमला इरशाद फरमाया, हम अपनी ज़िंदगी पर गौर करेंगे तो उसकी हकीकत सामने आएगी। आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इंसान की दौलत वही है या इंसान का माल वही है जो उसने खा लिया, जो उसने पहन लिया, जो उसने इस्तेमाल कर लिया, असल बुनियाद यही है। एक आदमी कितना खाना खा सकता है, एक वक्त में कितने लिबास पहन सकता है, एक वक्त में कितनी चीज़ें इस्तेमाल कर सकता है, हकीकत में जो वो इस्तेमाल कर रहा है, जो वो खा रहा है, जो वो पी रहा है, बस वही उसका माल है। फिर आपने फरमाया कि जो वो छोड़ चला तो वो तो माल फिर दूसरों का है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर एक इंसान की इन बुनियादी ज़रूरतों को पूरा करने का एक पूरा जो निज़ाम बना रखा है, इस कदर शानदार, इस कदर खूबसूरत, इस कदर मुस्तहकम किस्म का निज़ाम है कि आदमी उस पर गौर करता चला जाए और अल्लाह ताला की हम्द व सना बढ़ती चली जाए। ये बात भी मैंने आपसे बारहा ज़िक्र की, एक हल्का सा तस्करा फिर दोबारा से कर लेते हैं कि आप और हम अपनी ख़ुराक के लिए जिन चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो अनाज की सूरत में हो, फल फ्रूट्स की सूरत में हो, या और सब्जियां तरकारियां जो अल्लाह ताला ने हमारे रिस्क के लिए बुनियादी चीज़ें तैयार कर रखी हैं और
जिंदगी जब से वजूद में आई है, इस दुनिया में इंसान जब से आया है, क़यामत तक वही बुनियादी चीज़ें इंसान की खुराक में शामिल हैं, उसमें इजाफा इंसान नहीं कर पाया। लेकिन काबिल गौर बात और काबिल तवज्जो बात यह है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी इस भूख को मिटाने के लिए एक दाना जो तैयार करता है, उस एक दाने को तैयार करने में बाज़ुकात 6-6 माह, 8-8 माह, 1-1 साल लग जाता है। 1 साल के बाद एक चीज़ तैयार होती है और फिर वो हमारे दस्तरखान पे सजती है और हमें 10 मिनट में उसे ख़त्म करके फारिग हो जाते हैं और बस इतना कहते हैं कि बहुत मज़ा आया, बहुत लुत्फ़ आया। ये भूल जाते हैं कि इस लुत्फ़ और इस मज़े को हम तक पहुंचाने के लिए रब्बे ज़ुलजलाल ने 1 साल का पूरा या 6 माह का एक पूरा निज़ाम कायम कर रखा था, जिसकी बिना पर इस दाने में ग़िज़ाइयत पैदा हुई, इसमें लुत्फ़ और मज़ा पैदा हुआ और ये फिर मुख्तलिफ़ प्रोसेस से गुज़रता हुआ हमारी खुराक का हिस्सा बना। और उस एक दाने को भरपूर अंदाज में तैयार करने के लिए पूरी कायनात और कायनात में मौजूद हज़ारहा मखलूक़ात अपना अपना किरदार अदा कर रही थीं, फिर कहीं जाकर एक फल, एक दाना वजूद में आता है और वो तैयार होकर हमारे सामने और हम उसे इस्तेमाल करते हैं। वो रब, उस रब को पहचानने के लिए बहुत ज़खीम किताब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बड़े बड़े उलमा के पास बैठने की ज़रूरत नहीं है। हमारी ज़िंदगी के अंदर उसको जानने के लिए हज़ारहा इस तरह के मौके हैं। बस जब भी शऊर की आँख खुल जाए और दिल सोचने लगे तो अल्लाह के रब होने पर यकीन हो जाता है। इस एतबार से अल्लाह वाले ये कहते हैं कि जब सुबह बेदार हो, तुम्हारी आँख खुले और तुम ये देखो कि तुम्हारी आँखें देख रही हैं, तुम्हारे कान सुन रहे हैं, तुम्हारे बाजू हरकत में हैं, तुम्हारे दिल की धड़कन मौजूद है, सांस की आमोदरफ्त मौजूद है, चल रही है, घर में आपके बच्चे वो हयात हैं, आपके माँ बाप आपके पास मौजूद हैं, इन चीज़ों पर गौर करते चले जाओ। जैसे जैसे गौर करते चले जाओ वैसे वैसे अल्लाह का शुक्र अदा करो, क्योंकि ये चीज़ें मौजूद हैं तो हमें उसका एहसास नहीं हो रहा। जैसे ही कोई चीज़ हमसे छिनती है तो एहसास अपनी इंतहाई दर्जे को पहुंच जाता है। मैं अपने ऐसे बेशुमार दोस्तों को, अपने अजीज़ों को जानता हूं, जो अच्छे खासे भले चंगे रात को सोए और सुबह फालिज का शिकार हो गए, किसी की बिनाई ख़त्म हो गई, किसी की समात ख़त्म हो गई, किसी को और कोई मसला पेश आ गया, और ये रोज़मर्रा के वाक़यात हैं, रोज़मर्रा के वाक़यात। आदमी अल्लाह की नेमतों को जानने के लिए और उसे पहचानने के लिए उन पर गौर करना शुरू कर दे कि जो किसी मुश्किल में मुब्तला हो चुके हैं, जो किसी मुश्किल में डाले जा चुके हैं, इस एतबार से वो रब बहुत ही अजीमुशान रब है। बस उसकी नेमतों का इदराक और उसकी नेमतों पर गौर करते हुए उसका शुक्र बजा लाना, ये हमारी बुनियादी ज़िम्मेदारी है। आयत क्या कह रही है? अल्लाह फरमाते हैं कि जिन्होंने कहा कि हमारा रब अल्लाह है, फिर वो इस बात पर डट गए। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब सिर्फ ये नहीं है कि मैंने अल्लाह को अपना रब मान लिया है, ये तो महज़ एक जुमला मैंने अदा किया है, फिर मेरा एक्शन बताएगा कि मैं वाकई इस जुमले को मानता भी हूँ कि नहीं मानता, मेरा किरदार बताएगा कि मैंने वाकई अल्लाह को अपना रब माना है कि नहीं माना। मुख्तलिफ मौक़ों पर हमारे अपने किरदार इसकी वजाहत करते हैं। मैं जब भी इस पर गौर करता हूँ और अल्लाह वालों की मजालिस में या उनकी सोहबत में जो चीज़ हमने सीखी है वो ये कि जब भी कोई शख्स आपको रिश्वत लेता हुआ दिखाई दे, किसी के साथ फ्रॉड करता हुआ दिखाई दे, किसी को धोखा देते हुए दिखाई दे,
तो समझ लो कि उसने अल्लाह को अपना रब नहीं माना। उसने दौलत को, पैसे को, रिश्वत को, धोखे को, जिसे वो अपने तौर पर अपनी बड़ी सियानत समझता है, अपनी जहानत समझता है, उसने उसको अपना रब माना हुआ है। और जिसकी वजह से बिल्कुल छोटी छोटी बातों में वो अपने लिए गुनाह इकट्ठे करता है, अल्लाह ताला की नाफरमानियाँ तलाश करता है, अल्लाह की अजीमुशान नेमतों में वो अजाब उसमें दाखिल करता है, अपने लिए बीमारियां उसके अंदर दाखिल करता है, फिर वो इस बात पर खुश हो रहा होता है अपने जहन में, अपने दिल में, कि देखो मैंने क्या कर दिया, इसकी वजह से इतने पैसे मिल गए। और हकीकत यह है कि किसी शख्स ने 5-10 हज़ार रुपये कमाए हों या 5-10 करोड़ कमाए हों, दोनों की हकीकत एक जैसी है। बुनियाद क्या है कि उसने अपने अल्लाह को रब मानने के बजाय उस धोखे को, उस फ्रॉड को, उस गलती को, उस गुनाह को ये समझ लिया कि शायद इसकी वजह से मेरे रिस्क में इजाफा हो जाएगा, मेरी रोज़ी में इजाफा हो जाएगा, मेरी ज़िंदगी बेहतर हो जाएगी। वो एक गुमान में मुब्तला है, गलतफहमी में मुब्तला है, इससे रिस्क में इजाफा नहीं होता। हाँ, माल की गिनती में इजाफा हो जाता है कुछ देर के लिए, लेकिन रिस्क तो वही है कि जो इंसान को राहत पहुंचाए, उसकी ज़रूरत को भी पूरा करे और उसकी राहत भी पहुंचाए उसको। और ये आए दिन के वाक़यात में हम लोग देखते रहते हैं। सामिन गिरामी, रब्बे ज़ुल जलाल ये फरमाते हैं और हमें बार बार समझा रहे हैं कि देखो मुझे अपना रब मानो, फिर मैं तुम्हें वो रिस्क दूंगा और ऐसी ऐसी जगह से दूंगा और ऐसे ऐसे तरीक़े से दूंगा कि तुम्हारे वहमो गुमान में भी नहीं हो सकता। और अगर तुमने मुझे अपना रब ना माना तो फिर तुम्हारे पास जो मौजूद दौलत है उसको भी मैं ऐसे तरीक़े से छीनता हूँ कि तुम्हें उसका भी ख्याल नहीं आ सकता। जब वो छीनने पर आता है तो अरबों की मालियत रखने वाले भी चंद लुकमे खाने से मोहताज उसके हो जाते हैं और वो खा नहीं पाते। देखना चाहते हैं, किसी हॉस्पिटल में चले जाएं, नेटवर्क खोल के उसमें ऐसे बड़े बड़े अमीर ज़ादों को देखना शुरू कर दें जिनके पास बज़ाहिर दौलत के अंबार लगे हुए हैं, लेकिन कोई ऐसी बीमारी में मुब्तला है कि ये मीठा नहीं खा सकता, ये नमकीन नहीं खा सकता, ये रोटी नहीं खा सकता, ये चावल नहीं खा सकता, इसे तो महज चंद लिक्विड के चमचे जो हैं वो इसके मुंह में डाले जाते हैं, इसको कोई मिलने के लिए नहीं आ रहा। हज़ारहा कदम कदम पर इंसानों की अपनी दास्तानें हमें बता रही हैं कि अल्लाह को अपना रब मानो तो फिर अल्लाह ताला तुम्हारे लिए मेहरबानियों के दरवाज़े खोलता है और उसको तलाश करते हुए फिर डट जाओ। डटने का मतलब यही है कि हमने अल्लाह को रब माना है तो अब मैंने कोई गलत रास्ते को इख्तियार नहीं करना, जिसकी वजह से मैं ये गुमान कर रहा हूँ कि शायद इसके ज़रिए से मेरी दौलत में इजाफा हो जाएगा। और इसमें बड़े बड़े लोग तो बड़ी बड़ी करप्शंस कर ही रहे हैं, लेकिन हम जैसे आम बंदे भी और बहुत कमतर दर्जे में भी करप्शन करने में लोग कोई आर महसूस नहीं करते। और ये अल्लाह ताला को रब न मानने की एक अलामत है। अभी चंद रोज़ पहले हमने अखबारात में पढ़ा, उसकी वीडियोस देखी, वहाँ के कई लोगों ने बाकायदा अपनी आँखों से देखकर उसकी वजाहत की कि मरी में जो बर्फ़ पड़ती है तो 4-5 किलोमीटर के एक टुकड़े को रात कुछ लोग बाकायदा उस पर नई बर्फ़ डाल देते हैं और वो बर्फ़ जम जाती है, सुबह लोगों की गाड़ियां फंस जाती हैं और फिर वो 4-5 हज़ार रुपये लेकर और वो उनकी गाड़ियां मंजिल तक पहुंचाने का अहतमाम करते हैं। 4-5 हज़ार रुपये क्या चीज़ है? मैंने कहा कि 4-5 करोड़ भी कोई चीज़ नहीं है, 4-5 अरब भी कोई चीज़ नहीं है। जो लोग बेईमानी करने पर आमादा हो जाएं, फिर वो एक एक रुपए के लिए भी अपना ईमान ज़ाया करना शुरू कर देते हैं।
बुनियाद सिर्फ एक ही होती है कि उन्होंने अल्लाह को अपना रब नहीं माना होता। वो ये गुमान करने लगते हैं कि मेरी चालाकी मुझे रिस्क में इजाफे का सबब बन जाएगी, मेरी जहानत, मेरा फ्रॉड, इससे मेरी दौलत में इजाफा हो जाएगा। इस नादानी से हमने निकलना है। हम इस आयत को मुकम्मल करते हैं। अल्लाह फरमाते हैं कि जिन्होंने कहा कि हमारा रब अल्लाह है, फिर इस पर डट गए, यानी फिर वो बेईमानी के रास्ते पर नहीं चले, ईमान पर मुस्तहकम हो गए। ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, उन पर फरिश्ते नाजिल होते हैं। अल्ला तखाफू वला तहज़नू, वो फरिश्ते उनके दिल में दो बातें डालते हैं, और वो ये है कि ए अल्लाह के बंदे, अब तुझे किसी भी खौफ में मुब्तला नहीं होना चाहिए, क्योंकि तेरा रब अल्लाह है। तुम्हें इस फिक्र में नहीं होना चाहिए कि कल क्या खाओगे। वो रब हयात है, जिंदा है, कायम दायम है। जब तक उसने लिखा हुआ है कि तेरा रिस्क तुझे मिलना है, तो मिलना ही मिलना है। दुनिया की कोई ताकत उसे रोक नहीं सकती। वला तहज़नू, और गम से निकल जाओ, परेशानियों से निकल जाओ, हुज़्न व मलाल से निकल जाओ। हम में से एक बड़ी तादाद आने वाले कल के लिए खौफज़दा हैं, परेशान हैं कि कल क्या होगा, और एक बड़ी तादाद अपने माजी के किसी भी एक वाक़े को याद कर के आहें भरना शुरू कर देते हैं कि काश मैंने फ़लाँ ज़मीन का टुकड़ा ख़रीद लिया होता, काश मैंने अपनी मुलाजमत के अगले ग्रेड में जाने के लिए ये वाला काम कर लिया होता, और फिर घंटों इस पर परेशानियों का इजहार करते हैं। ये जो गुज़र जाने वाली ज़िंदगी का गम है, जिसने अल्लाह को अपना रब मान लिया, वो इससे आज़ाद हो जाता है। और आने वाले कल का जो खौफ है, जिसने अल्लाह को अपना रब मान लिया, अल्लाह उसे महफूज कर देता है। क्योंकि रब्बे ज़ुलजलाल का एक फरमान याद कर लीजिए, अल्लाह फरमाते हैं, कोई मौलवी साहब नहीं फरमाते, अल्लाह ख़ुद फरमाते हैं कि उसने जो नफ्स पैदा कर दिया है, जो जान पैदा कर दी है, जब तक वो जान अपना रिस्क मुकम्मल नहीं कर लेगी, वो इस दुनिया से जाएगी नहीं। यानी उसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो अहतमाम कर रखे हैं, जब तक वो इस्तेमाल ना कर ले और उसे वो मिल ना जाए, उसने इस दुनिया से जाना नहीं है। फिर एक अलग मौजू खुलता है, एक नया चैप्टर है कि वो रिस्क कैसे मिलता है, उसके लिए क्या करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। लेकिन ये नुक्ता ईमान का समझ लीजिए कि जो जान पैदा हुई है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसके रिस्क का बंदोबस्त कर रखा है, और उस वक्त तक उसने मरना नहीं है जब तक कि वो अपना रिस्क मुकम्मल ना कर ले। दीगर चीज़ें हम मुख्तलिफ मौक़ों पर पढ़ते रहते हैं, इसलिए फरमाया अल्लाह ताला की तरफ से कि वो फरिश्ते उसके दिल से गम पिछले का और खौफ आने वाले कल का वो निकाल देते हैं। वअबशिरू बिल जन्नति लती कुंतुम तुअदून, और वो उन्हें बशारत देते हैं और कहते हैं कि उस जन्नत का तुम इंतज़ार करो जिसका वादा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तुमसे कर रखा है, और अल्लाह का वादा यकीनन सच्चा है। दुनिया में किसी को ये बता दिया जाए कि ये वाले चंद काम कर लो तो इसके नतीजे में तुम्हें ये वाला रिवॉर्ड मिल जाएगा, तो हम दुनिया के बेशुमार इदारों पर यकीन करते हैं, इंसानों पर यकीन करते हैं, मुख्तलिफ तहरीरों पर यकीन कर लेते हैं, और ज़िंदगियां खपा देते हैं उसके लिए। मैं ख़ुद अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचूं, अपने बच्चों के बारे में सोचूं, तो एक बात बिल्कुल नुमाया हो के सामने आती है कि मैंने भी कोई 22 साल तालीम के मुख्तलिफ मराहिल में गुजार दिए, महज़ इस उम्मीद पर कि ये 22 साल मुकम्मल होंगे तो एक अच्छी मुलाजमत मिल जाएगी। लेकिन मुझे यकीन तो नहीं था कि 22 साल पूरे होंगे कि नहीं होंगे। हमारे बच्चों ने भी इसी तरह अपनी तालीम के कई साल इस उम्मीद पर गुजार दिए, और हम सब गुजारते हैं, इसलिए गुजारते हैं कि दुनिया में ये तजुर्बा हो चुका, और हम दुनिया में इन तजुर्बात पर ईमान रखते हुए, यकीन रखते हुए अपने बच्चों को
20-20, 22-22, 24-24 साल तालीम के और ट्रेनिंग के मुख्तलिफ मराहिल से गुजारते हैं, महज़ इस उम्मीद पर कि अच्छी मुलाजमत मिल जाएगी, फ्यूचर अच्छा हो जाएगा। अच्छा हो भी जाता है, लेकिन ऐसी भी हज़ारहा सूरतें हमने देखी हैं कि तालीम का मरहला पहले मुकम्मल नहीं हुआ और दुनिया से रुख्सत हो गए, ऐसा भी होता है। दुनिया में जो इंसान सोचता है उसका पूरा होना या न होना इसके बारे में यकीन से नहीं कहा जा सकता। पूरा हो सकता है लेकिन नहीं भी हो सकता। ऐसे बेशुमार अपने दोस्तों में से मैं जानता हूँ कि इंतहाई अच्छी अक्ल रखने वाले, हर इम्तिहान में ए ग्रेड लेने वाले, लेकिन फाइनल इम्तिहान में अचानक ब्रेन हैमरेज होता है, दुनिया से रुख्सत हो जाता है। अचानक हादसा होता है, दुनिया से रुख्सत हो जाता है। दुनिया में दोनों चीज़ों का इम्कान है, कामयाब होने का भी और नाकाम होने का भी, लेकिन जिस जन्नत का वादा किया जा रहा है वो यकीनन यकीनन उसमें कोई इम्कान ही नहीं है कि अल्लाह ताला अपने वादे को भूल जाए। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि मेरे बंदो, मुझे अपना रब मान लो, अपनी ज़रूरतें पूरी करने वाला मान लो, अपना परवरिश करने वाला, अपना पालने वाला मान लो, मैं तुम पर मेहरबान हूँ ये बात मान लो। अगर तुमने ऐसा किया तो दुनिया में भी हम तुम्हारे दोस्त और वली रहेंगे, लेकिन आखिरत में वो अजीमुशान नेमतें जिसको बयान करने के लिए अल्लाह ताला ने जन्नत का लफ्ज़ इस्तेमाल किया हुआ है, जन्नत एक छोटा सा लफ्ज़ है लेकिन उसकी वजाहतें इंसान के बस की बात नहीं है, लेकिन वो यकीनी है अल्लाह ताला की तरफ से। इसलिए फरमाया कि तुम्हारे लिए बशारतें हैं उन जन्नतों की कि जिनका वादा तुमसे किया जा रहा है, और वहाँ तुम्हारे लिए वो सब कुछ होगा जिसकी तुम तमन्ना करोगे। और ये भी फरमाया नहनु औलियाउकुम फिल हयातिद दुनिया, ए लोगो, हम सिर्फ जन्नत का वादा नहीं कर रहे, मुझे अपना रब मानो तो दुनिया में भी हम तुम्हारे दोस्त, तुम्हारे वली, तुम्हारे मददगार बन जाएंगे, और आखिरत में तो ये बात होगी ही। आखिरी जुमला है और तीसरी आयत का ये छोटी सी आयत है, ये भी बहुत शानदार है। मैं उसकी एक हल्की सी दो मिनट में झलक दिखा के फिर आप बाद में सोचिएगा, उस पर गौर कीजिएगा। जैसे जैसे आप गौर करेंगे अल्लाह ताला पर ईमान इंशाअल्लाह बढ़ेगा। रब्बे ज़ुलजलाल फरमाते हैं कि जब तुम मेरे पास आओगे हम तुम्हें कामयाबी का परवाना देंगे और जन्नत का तुम्हें हकदार बनाएंगे, फिर जब तुम उन नेमतों को देखोगे तो फिर कहोगे कि हाँ, ये तो अजीमुशान मेहमानी है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से। अल्लाह ने लफ्ज़ इस्तेमाल किया नुज़ुलन मिन गफूर रहीम, ये जन्नतें जो हैं ये उस मेहरबान और माफ़ करने वाले रब की तरफ से तुम्हारी मेहमानी का बंदोबस्त है, तुम्हारी मेज़बानी का बंदोबस्त है। ये बज़ाहिर छोटा सा जुमला है लेकिन मैंने जब भी इस पर गौर किया अजीब कैफियत जहन में आती है और दिल में तारी होती है। सामिन मोहतरम, आप लोगों ने भी और मैंने ख़ुद भी, दुनिया के बड़े बड़े लोग जो किसी मुल्क का हुक्मरान हो सकता है, किसी बहुत बड़े इदारे का सरबराह हो सकता है, उनके दस्तरखानों पर जाने का अहतमाम हुआ, अल्लाह ताला ने मौका दिया, बड़ी बड़ी दावतें उसमें थीं, लेकिन आज तक कोई एक दावत भी ऐसी नहीं मुझे मिली कि जिसमें उसके मेज़बान ने अपने मेहमानों की तमाम ज़रूरतें पूरी कर दी हों। ज़्यादा से ज़्यादा ये हुआ कि खाने बहुत अच्छे हैं, बैठने की जगह बहुत अच्छी है, इस्तकबाल बहुत अच्छा है और खुशबुएं फैली हुई हैं, इस तरह की चंद एक बुनियादी चीज़ें बड़े से बड़े मेज़बान ने इसका एहतमाम किया है, क्योंकि वो इससे ज़्यादा कर नहीं सकता। आज तक किसी मजलिस में मुझे ऐसा नहीं मिला कि एक बुज़ुर्ग वहाँ पहुँचा हो जिसके दांत काम न करते हों, जिसका मैदा काम न करता हो, और मेज़बान कहे कि हम पहले तुम्हारे दांत सही करेंगे, तुम्हारा मैदा मजबूत करेंगे, तुम्हें कुव्वत और तवानाई देंगे ताकि तुम मेरे दस्तरखान से खूब लुत्फ़ अंदोज़ हो सको।
ज़्यादा से ज़्यादा वो इसके लिए कोई स्पेशल डिश बना देगा जो उसके मिजाज, उसकी बीमारी, उसकी हालत के मुताबिक होगा। अल्लाह की मेहमानी पता क्या होगी, बस इस पर आप गौर करें। मैं एक हल्का सा इशारा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से ये बता रहा हूँ कि अल्लाह अपने बंदों की जब मेहमानी का एहतमाम फरमाएगा, जिन्होंने दुनिया की ज़िंदगी में ये साबित किया कि उनका रब अल्लाह है, तो उसकी मेहमानी का अंदाज़ ये होगा कि जितने भी बूढ़े हैं उन सबको जवान कर दिया जाएगा, जितने भी बीमार हैं सबको सेहतमंद कर दिया जाएगा, जितने भी कमज़ोर हैं तवाना कर दिया जाएगा, फिर बाकायदा खुसूसी किस्म का लिबास तैयार करवा के उन्हें पहले से अलग से नहला धुला कर साफ़ सुथरा खुशबुओं में बसा कर वो लिबास उन्हें पहनाया जाएगा। फिर फरिश्तों की कतारें लगी होंगी जो अस्सलामु अलैकुम अहलन व सहलन इस तरह की आवाज़ें लगा कर उनका इस्तकबाल कर रहे होंगे, और उनसे कहा जाएगा कि ये है मेरा दस्तरखान और जो तुम्हारा दिल चाहे वो ख्वाहिश करो और वो तुम्हारे सामने हाजिर हो जाएगा। इंसान के वहम व गुमान में भी नहीं आ सकता कि दुनिया का कोई बड़े से बड़ा बादशाह अपने मेहमानों की इस तरह की मेहमानी कर सकता है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसा कर सकता है और उसने वादा कर रखा है अहले ईमान से। शर्त बस ये है कि ये दुनिया की थोड़ी सी ज़िंदगी, इसमें उसे अपना रब मान लो। हम उसे रब नहीं मानते और इसी वजह से करप्शन करते हैं, धोखा देते हैं, फ्रॉड करते हैं, लड़ाइयाँ करते हैं, झगड़े करते हैं, बदगुमानियाँ करते हैं, कत्ल करते हैं। जिसने रब मान लिया वो इन गुनाहों से अपने आप को बचाता है। अल्लाह ताला मुझे भी इन गुनाहों से महफूज रखे और आपको भी। अकूलु क़ौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम।